Hiccup hitchkey. It generally came when we eat too spicy food or drink water too quickly, isn't it? Do you know why we hiccup? Basically, in our body, diaphragm is a muscle which separates out our lungs and stomach part. एंड रूल क्या है इसका? ब्रीथिंग एक्टिविटी को मेंटेन करना. व्हेन इट कॉन्ट्रैक्ट हम एयर को ले रहे हैं अंदर, एंड व्हेन इट रिलैक्स्ड हम एयर को बाहर दे रहे हैं. सो व्हेन आवर स्टमक गेट अपसेट, इसका सडन कॉन्ट्रैक्शन हो जाता है डायफ्राम का, एंड ड्यू टू विच हम इनगल्फ अमाउंट ऑफ एयर इनटेक करते हैं, जो कि हमारे वॉइस बॉक्स में जाके वोकल कॉर्ड्स में जाके टकराती है. जो ग्लॉटस स्पेस उसको मिलती है जाने के लिए, वो क्लोज शट हो जाती है टू स्टॉप मोर एयर कमिंग इन. दिस एक्शन मेक्स द हिक साउंड इन आवर वोकल कॉर्ड.